Good morning, student. Welcome to St. Angel's online classes from home. Dear student, today we have the second part of our chapter 3, The Little Girl, for class 9. As in the first part, we came to know about the little girl whose name is Kezia, and what was the problem with her? That she feared her father a lot. According to her, her father was a strict person who always scolded him. So let's see what is there in the second passage. As we can see in the first part, when her grandmother sent her down drawing room to have a nice talk. जब दादी उसे नीचे भेजती है बात करने के लिए drawing room में, what did she find? She find that father is sleeping on sofa, stretched out, and mother is busy in reading. So, what she did do? Let's see. Yes, she sat on a stool. Yesterday, when she went to the drawing room to talk with her parents, when she saw the father is sleeping and mother is busy in reading, so she sat on a stool, wake stool par baith gayi. Gravely watched him until he walked. Gravely, carefully, she started looking towards her father, अपने पापा की ओर देखने लगी. Until he wake up, जब तक वह उठ नहीं जाते. And stretch, dear student, after his good sleep, when we stretch our body, जब हम नींद के बाद अपनी बॉडी को क्या करते हैं, स्ट्रेच करते हैं, तो वही कि जब तक पापा उठ नहीं जाते और अपनी बॉडी को स्ट्रेच नहीं करते. And ask the time, then looked at her, और क्या नहीं पूछते, and ask the time, और टाइम पूछा, then looked at her, और किसकी ओर देखा, फादर है. ही वेक अप, उठा, पूछा व्हाट्स द टाइम, एंड ही लुक्ड एट द केजिया. डोंट स्टेयर सो केजिया, यू लुक लाइक ए लिटिल ब्राउन आउल. हियर फादर ऑफ केजिया क्या कहते हैं, डोंट स्टेयर, इस तरह से मेरी तरफ मत देखो. स्टेयर, गेज करना, घूरना. व्हाई? यू लुक लाइक ए लिटिल ब्राउन आउल. हियर हर फादर कंपेयर केजिया विद अ लिटिल ब्राउन आउल, कि तुम कैसी नजर आ रही हो. यू आर लुकिंग at me like a brown owl, तुम एक owl की तरह मुझे देख रही हो. One day when she was kept indoor, एक दिन जब काजिया को कहाँ रखा गया, she was kept indoor, उसे घर के अंदर रखा गया, with a cold, because she was suffering from cold, so she was kept indoor. What happened? Her grandmother told her that father's birthday was next week. Kezia's grandmother told her, उसे बताया, that father's birthday was next week, that her father's birthday is going to come next week, and suggested, grandmother suggested Kezia, she should make him a pin cushion. क्या, there should be a gift that Kezia should give to her father, and what is that? She advised him to make a pin cushion. उसने उसे सलाह दी कि वो क्या बना सकती है गिफ्ट के तौर पर, एक पिन क्वेश्चन का इस्तेमाल कर सकते हैं, काइंड ऑफ क्वेश्चन जो हम लोग यूज करते हैं बेड पर. फॉर ए गिफ्ट आउट ऑफ ए ब्यूटिफुल पीस ऑफ येलो सिल्क, फॉर अ गिफ्ट, एज ए गिफ्ट वो किसको देगी, वो अपने डैड को देगी, अ ब्यूटिफुल पीस ऑफ ए येलो सिल्क, किसका बना हुआ, अ येलो सिल्क का बना हुआ ब्यूटिफुल सुंदर पिन क्वेश्चन. लेबोरसली विद अ डबल कॉटन, डियर स्टूडेंट हियर हम बात करते हैं लेबोरसली विद अ लॉट ऑफ एफर्ट, बड़ी मेहनत के बाद. With a double cotton, here are the stitches. Yes, double stretches, double thread, dohra dhaga. The little girl stitched three sides. The little girl, who is the little girl? Kezia. Effortlessly she stitches, she sewed three sides. With teen side ko silti hai. Stitches here, sew karna, silna. But what to fill it with? But there is a question that come in her mind, ki what are the article that she is going to fill in that question? Kya vah iske andar fill karne wali hai? That was the question. Yeh question uske saamne tha. The grandmother was out in the garden. As the grandmother thi, she went out, wo bahar chali gayi thi garden mein, and she wandered into mother's bedroom to look for scrap. See, Kezia went into by chance. By chance, Kezia कहां पर चली जाती है, मदर्स बेडरूम में, क्या करने के लिए, टू लुक फॉर स्क्रैप्स. स्क्रैप्स डियर स्टूडेंट वी कैन से स्मॉल अनवांटेड मटेरियल जो हमारे घरों में होता है. सो Kezia वेंट टू मदर्स बेडरूम टू फाइंड सम अनवांटेड मटेरियल दैट सी कैन फिल इन क्वेश्चन. ऑन द बेड टेबल सी डिस्कवर्ड अ ग्रेट मैनी शीट्स ऑफ फाइन पेपर. वेन सी सा
देर इज ए बेड टेबल, बेड टेबल के पास में वो क्या डिस्कवर करती है, सी फाइंड आउट अ ग्रेट मैनी शीट्स ऑफ फाइन पेपर, उसे मिल जाती है बहुत सारी शीट्स ऑफ फाइन पेपर, पेपर की बहुत सारी शीट, गैदर्ड देम अप, वो क्या करती है, सी कलेक्टेड देम अप, टोर देम इनटू टिनी पीसेस, और टोर डियर स्टूडेंट टीयर करना फाड़ना, देम इनटू टिनी पीसेस, उन्हें छोटे छोटे टुकड़ों में फाड़ती है, एंड स्टफ्ड हर केस देन शू अप द फोर साइड, स्टफ्ड डियर स्टूडेंट वी कैन से फिल करना, फिल टाइटली, व्हाट इज द मीनिंग, फिल टाइटली हर केस देन शू अप द फोर साइड, और जो कुशन है जो तकिया होता है उसका जो फोर साइड है उसे भी सील देती है, इन दिस वे आफ्टर ए वेरी हार्ड वर्क सी प्रिपेयर अ ब्यूटिफुल गिफ्ट, वो एक अच्छा गिफ्ट तैयार करती है किसे देने के लिए, अपने फादर को, दैट नाइट देर वॉज ए ह्यू एंड क्राई इन द हाउस, और उस रात देर वॉज अ ह्यू एंड क्राई एज यू कैन सी एंग्री प्रोटेस्ट, उस रात घर में होता है क्या, एन एंग्री प्रोटेस्ट, बहुत ज्यादा तेज आवाज में प्रोटेस्ट, इट इज ए काइंड ऑफ क्वारल, एक झगड़ा, फादर्स ग्रेट स्पीच फॉर द पोर्ट अथॉरिटी हैड बीन लॉस्ट, व्हाट वाज द रीजन बिहाइंड, क्यों वो लड़ाई हो रही थी डियर स्टूडेंट, फादर्स ग्रेट स्पीच, जो पापा के द्वारा लिखी गई स्पीच थी फॉर द पोर्ट अथॉरिटी जो उन्होंने तैयार की थी किसके लिए, पोर्ट अथॉरिटी के लिए, हैड बीन लॉस्ट, वह खो गई थी, एंड वी ऑल नो, हम सब जानते हैं कि वो कहां पर गई थी, यू ऑल नो दैट, सी द पेपर वॉज टेकन बाय द केजिया एंड सी टोर दैम, उसने क्या किया था, उसने उन्हें टीयर किया था और अपने क्वेश्चन में फिल कर दिया था, रूम्स वर सर्च, जो रूम थे उनको सर्च किया गया, सर्वेंट क्वेश्चन, सर्वेंट से क्वेश्चन पुटअप किए गए, फाइनली मदर केम इन टू केजियाज रूम, और आखिरकार जो मम्मा थी वो कहां पर आती है, सी केम इन टू केजियाज रूम, केजिया आई सपोज यू डिडंट सी सम पेपर ऑन ए टेबल इन योर रूम, और क्या पूछा जाता है, केजिया आई सपोज आई कैन सी, आई एज्यूम, मैम समझती हूँ, यू डिड नॉट सी सम पेपर, तुमने नहीं देखे कुछ पेपर ऑन ए टेबल इन आर रूम, हमारे कमरे में टेबल पर कुछ पेपर थे, होप दैट तुमने उन्हें नहीं देखा, ओ यस सी सैड, यहां पर हम देखते हैं केजिया ने क्या बोला, हाँ वाई डियर स्टूडेंट, सी वॉज अ इनोसेंट गर्ल, आई टोर देम अप फॉर माई सरप्राइज, और उसने बड़ी इनोसेंटली मामा को बोला कि यस मॉम, मुझे वो पेपर मिले बट मैंने उनको क्या किया, मैंने उन्हें टियर किया फॉर एनी सरप्राइज, किस चीज के लिए, फॉर मेरे सरप्राइज के लिए, व्हाट वाज द सरप्राइज डियर स्टूडेंट, सी मेड अ ब्यूटीफुल पिन क्वेश्चन फॉर हर फादर टू प्रेजेंट हिम ऑन हिज बर्थडे, व्हाट क्या, स्क्रीम्ड मदर, जो मामा थी वह चिल्लाई, कम स्ट्रेट डाउन टू द डाइनिंग रूम दिस स्टैंड, चलो जल्दी करो नीचे आओ डाइनिंग रूम, दिस स्टैंड्स डियर स्टूडेंट एट वंस, एकदम नीचे चलो डाइनिंग रूम में, एंड सी वाज ड्रैग डाउन टू वेयर फादर वाज पेसिंग टू एंड फ्रो, और उसे लाया गया, सी वाज ड्रैग डाउन, सी वाज पुल्ड, उसे खींचकर नीचे लाया गया जहां पर क्या पापा वेट कर रहे थे, ही वाज पेसिंग टू एंड फ्रो डियर स्टूडेंट, कमिंग हियर एंड देयर, आगे पीछे वॉक करना, Hands behind his back, अपने हाथों को अपनी बैक के पीछे रखकर, Well, he said sharply, उन्होंने बोला अच्छा बड़ी तेजी से, Mother explained, he stopped and stared at the child, वो रुके and he started staring the student, घूरना at the child, who is the child, Kezia, और उन्होंने Kezia की ओर घूरना start कर दिया, Did you do that, क्या तुमने ऐसा किया, We know that, क्या तुमने, Did you tear my speech? क्या तुमने मेरी स्पीच को टीयर किया? No, no, she whispered. Dear student, whispered, वह उसने बोला, she spoke. No, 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 we can see, she used to stammer, वो हकलाया करती थी, when she used to talk with her father. Mother, go up to her room and fetch down the damn thing. और बोलता है, mother, ऊपर जाओ और fetch, carry करना, नीचे लेकर आओ that damn thing. Damn thing, dear student, वो ही gift. Damn thing here refer to the question जो बनाया गया था किसके द्वारा, केजिया के द्वारा, See that the child's put to bed this instant, देखो that the child's put to bed this instant, जो कहां पर रखा है, जो इस बच्चे ने अपने बेड पर रख दिया है, Crying too much to explain,
Here, Kezia is crying very much. She is speaking to explain why did she do so. वह explain करना चाहती थी रोते हुए कि उसने ऐसा क्यों किया. She lay in the shadowed room. Dear student, she lay in the shadowed room. हम बात करें dark room. And what is the meaning of shadowed here? Closed. As we can see in a room where you can sleep without light. And there is a light of outside. Room watching the evening light make a sad little pattern. You can see room watching आप देखते हैं evening light जो शाम की जो रोशनी होती है वह आपकी क्या बनाती है. It make a sad little pattern on the floor. Floor पर जब आपकी shadow नजर आती है तो that is called shadow room. Then father came into the room with a ruler in his hand. और तभी क्या हुआ पापा कमरे में आते हैं. Came into the room with a ruler, dear student, with a kind of stick. I am going to beat you for this, he said. और उन्होंने क्या कहा कि Kezia, I am going to beat you for this. मैं तुम्हें पीटने वाला हूँ किस चीज के लिए. For this, dear student, for tearing my speech, मेरी जो स्पीच है उसे फाड़ने के लिए. Oh no, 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 she screamed. She started screaming. उसने चिल्लाना शुरू किया. नहीं नहीं नहीं. Hiding under the bed cloth. And she hide herself under the bed sheet. Bed sheet के नीचे उसने अपने आप को छुपाया. He pulled them aside. उसने pulled the bed sheet aside. एक तरफ की. Sit up. बैठ जाओ. He ordered. उन्होंने order दिया. And hold out your hand. और अपने हाथ बाहर. Hold out your hand. Show me your hand. You must be taught once and for all not to touch what does not belong to you. He was in anger. And उन्होंने क्या बोला? That you must be taught. तुम्हें पता होना चाहिए. एक बार के लिए तो जरूर. Not to touch उन चीजों को ना छुआ जाए. What doesn't belong to you. जो तुम्हारी नहीं है. Means I'll punish you. और तुम्हें पता होना चाहिए कि तुम उन चीजों को नहीं छुओगे जो तुमसे belong नहीं करती हैं. But it was for your birthday. Kezia is screaming. She is saying, Papa, it was for your birthday. कि जो भी मैंने किया था किसके लिए किया था. आपके बर्थडे के लिए किया था. Down came the ruler on her little pink palm. और इतना कहते ही down came नीचे आते हुए जो ruler था कहाँ पर लगता है. Her little pink palm उसकी छोटी pink हथेलियों पर आकर लग जाता है. Hours later घंटों बाद when grandmother had wrapped her in a shawl. दादी आती है. She console her वो उसे सांत्वना देती है. Wrapped कवर करती है इन हर ए शॉल अपने शॉल में. एंड रॉक्ड हर इन द रॉकिंग चेयर. द चाइल्ड क्लंग टू हर सॉफ्ट बॉडी. एंड रॉक्ड हर और उसे लेकर बैठ जाती है इन हर रॉकिंग चेयर अपनी रॉकिंग चेयर पर. एंड चाइल्ड क्लंग डियर स्टूडेंट इट इज काइंड ऑफ जप्पी टू हर सॉफ्ट बॉडी जो उसे बहुत टाइट पकड़ लेती है. What did God make father for? She sobbed. वह सिसकती है और कहती है Why did the God make father? उस भगवान जो है उसने पापा को क्यों बनाया. Here is a clean hanky. Darling, blow your nose. दादी grandmother gave her a clean hanky. दादी उसे एक साफ hanky देती है और क्या बोलती है. Darling, blow your nose. जो अपना nose है. Clean your nose. अपने जो nose है उसे साफ कर लो. Go to sleep. और जाओ सो जाओ. पैट यू विल फॉरगेट ऑल अबाउट इट इन द मॉर्निंग. तुम क्या करोगी इन सब चीजों के बारे में सुबह तक भूल जाओगे. आई ट्राइड टू एक्सप्लेन टू फादर बट ही वॉज नॉट टू अपसेट. आई ट्राइड यहां पर भी Kezia कह रही है क्या कि मैंने एक्सप्लेन करने की कोशिश की पापा को कि मैंने उन्हें क्यों फाड़ा. बट ही वॉज टू अपसेट टू लिसन टू नाइट. लेकिन वो क्या थे वो बहुत ज्यादा अपसेट थे. वो मेरी बात को आज सुनना नहीं चाहते थे. डियर स्टूडेंट हियर वी आर गोइंग टू स्टॉप द सेकेंड पार्ट. आई विल सेंड यू द असाइनमेंट बेस्ड ऑन दिस रीडिंग. होप यू विल एंजॉय. थैंक यू. हैव अ नाइस डे.